रोजाना की लाइफस्टाइल के चलते हमारे खान पान में काफी बदलाव आ चुका है। सेहतमंद खाना ना खाने की वजह से शरीर को सही पोषण नहीं मिल पाता। कई पोषण जैसे आयरन, कैल्शियम और विटामिन B12 जैसे कई विटामिन की कमी के चलते शरीर में कमजोरी देखने को मिलती है और फिर उन्हीं कमी को पूरा करने के लिए या तो हमें स्ट्रिक्ट डाइट लेनी पड़ती है या फिर दवाइयां खानी पड़ती हैं। बार बार सांस फूलना दिल या फेफड़ों की परेशानी की वजह से हो सकता है। मोटापे और शरीर में कमजोरी के कारण भी अक्सर सांस फूलने लगती है। क्या कुछ घरेलू नुस्खे के सेवन से आप इस तरह की परेशानी से राहत पा सकते हैं? आइए जानते हैं यूनानी के मशहूर हकीम सुलेमान खान जी से। अगर आप रोज़ाना 5 गिलास गर्म पानी पिएं तो बगैर दवा के भी आपका सांस फूलना बंद हो सकता है।